अरे बाप रे दोस्तों, अब इस लड़के को सौरभ जोशी के प्रकोप से भगवान भी नहीं बचा सकते। दरअसल दोस्तों, आज जब सौरभ जोशी इस लड़के के घर के सामने से गुजरे तो वहाँ उनका फोन गिर गया, जिसे ये लड़का उठाकर अपने घर ले आया और घर पर इस फोन का हुलिया बदलने के लिए कवर बनाने लगा। दोस्तों, इस लड़के ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि इसकी माँ के कैंसर के इलाज के लिए कुछ रुपयों की जरूरत होती है। तो यह लड़का सोचता है कि मैं इस फोन को बेचकर अपनी माँ के इलाज के लिए पैसे इकट्ठे कर लूंगा। लेकिन यह लड़का जब इस फोन को बेचने गया तो इस लड़के के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले प्रभु श्री राम जी से प्यार करने वाले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिख दें। अरे वाह दोस्तों, ये लड़का तो ऐसा कवर बना देता जिसे कोई भी नहीं पहचान पाता।